सुबह का समय था। गांव की मिट्टी से उठती हल्की सी ठंडी हवा में घुल रही थी। सूरज अभी अभी निकला ही था और उसकी नरम सुनहरी रोशनी लंबी परछाइयां बना रही थी। मिट्टी से भरी गलियों में मुर्गियां दौड़ रही थीं। एक मोटी सी लाल मुर्गी अपने चमकदार पंख फैलाकर खुशी से इधर उधर भाग रही थी, जबकि एक सफेद मुर्गी शांति से धीरे धीरे चल रही थी, जैसे अपनी सुबह की सैर का मजा ले रही हो। पहले दृश्य में दूर दूर तक मिट्टी के पुराने घर दिख रहे थे, जिन पर सुबह की धूप कांच की तरह चमक रही थी। खाली गली के एक कोने में दो गायें आंगन में खड़ी थीं, एक काली सफेद मोटी गाय जिसके गले में पीतल की घंटी हिल रही थी, और दूसरी हल्के भूरे रंग की गाय जिसके छोटे सींग और चमकदार त्वचा पर एक शरारती सी मुस्कान थी। उनके पास कुछ बकरियां दीवार के पास उछल कूद कर रही थीं, जिनके खुरों से हल्की मिट्टी उड़ रही थी। इस सुकून भरे सुबह के दृश्य में एक छोटा सा मिट्टी का घर अपनी छप्पर वाली छत और पुराने लकड़ी के दरवाजे के साथ चुपचाप खड़ा था। दरवाजे के पास कुछ फूल खिले थे और हल्का सा धुआं हवा में तैर रहा था। घर के आंगन में रफीक अपने सफेद कुर्ता पायजामा, हल्की भूरी वेस्टकोट और क्रीम रंग की पगड़ी में नींद से जागे चेहरे के साथ खिंचाई कर रहा था। उसके पास सकीना अपने चमकीले लाल और हरे प्रिंटेड सलवार कुर्ते में सरसों रंग के दुपट्टे से सिर ढके मिट्टी के घड़े से एक धातु के बर्तन में पानी भर रही थी। उनके चेहरों पर वह तसल्ली थी जो सिर्फ सुबह की सुकून भरी घड़ी में मिलती है। रफीक चारपाई पर बैठकर अपनी पगड़ी बांधने लगा। पीछे से एक बकरी दीवार के पार से झांककर उसे देख रही थी। सकीना मुस्कुराती हुई एक छोटी लकड़ी की मेज पर नाश्ता रख रही थी। चाय के कप से उठती भाप ठंडी सुबह की हवा में घुल रही थी। दोनों फर्श पर बैठकर गरम रोटी और चाय का नाश्ता बांटते हल्की हल्की बातें कर रहे थे। रफीक के हाथ में एक पुराना मिट्टी का कप था, जिसके किनारे थोड़े टूटे हुए थे, लेकिन उसमें से उठती चाय की खुशबू उनकी सुबह को और भी खुशनुमा बना रही थी। सकीना मिट्टी के पुराने चूल्हे पर रोटी सेक रही थी। धुआं आसमान की तरफ उठ रहा था और पास में मुर्गियां अपनी खुराक ढूंढ रही थीं। रफीक ने एक बोरी में चारा बांधा, जबकि सकीना ने गरम रोटी को कपड़े में लपेट दिया। एक लकड़ी की टोकरा में हरी भरी घास रखी गई, जिसकी खुशबू पर एक बकरी की नाक चिपक गई। तैयार होकर दोनों आंगन में खड़े थे। पीछे गायें सुकून से चरा रही थीं। दोनों खेतों की राह पर चल पड़े। एक पतली सी कच्ची गली, दोनों तरफ झाड़ियां और जंगली फूल। सकीना के दुपट्टे में हल्की हवा खेल रही थी। रफीक एक पुरानी लकड़ी की गाड़ी खींच रहा था, जिसका एक पहिया थोड़ा टेढ़ा था, लेकिन उसके चेहरे पर हौसला था। सकीना ने अपने सिर पर पानी का मटका उठाया। धूप मटके के किनारों पर चमक रही थी। पीछे से बकरियां कूदती हुई उनका पीछा कर रही थीं। खेतों में पहुंचकर रफीक ने हरे रंग का पुराना हैंडपंप चलाया और पानी एक छोटी सी नाली में बहने लगा। सकीना ने चारा फैला दिया, जिस पर बकरियां दौड़कर आ गईं। रफीक के हाथों में गीली मिट्टी चिपक गई थी, वही मिट्टी जो उनकी रोजी रोटी का जरिया थी। सकीना ने गेहूं के पौधों को ठीक किया। धूप उसके बालों को रोशन कर रही थी। दोनों एक साथ काम कर रहे थे। आसमान में परिंदे उड़ रहे थे, जैसे उनकी मेहनत का गीत गा रहे हों। धूप तेज हो गई। रफीक ने पसीना पोंछा, लेकिन काम से रुका नहीं। सकीना ने गेहूं के गट्ठर उठाए, थकान के बावजूद मुस्कुरा रही थी। दोनों मिलकर गट्ठर गाड़ी पर रखते गए, जब तक खेतों का सोना उनके साथ घर की तरफ चलने को तैयार न हो गया। एक गाय गेहूं के पास चरा रही थी, सुकून भरे अंदाज में। घर लौटकर सबसे पहले जानवरों का ध्यान रखा गया। सकीना ने सफेद बकरी का रोआ साफ किया। बकरी आंखें बंद करके खुशी महसूस कर रही थी। रफीक ने भूरी गाय को ताज़ा चारा खिलाया, जिसकी घंटी रोशनी में चमक रही थी। मुर्गियां पानी पी रही थीं,
कुछ जमीन से दाने चुग रही थीं। शाम ढलने लगी। सूरज डूबते हुए आंगन को सुनहरा रंग दे रहा था। सकीना गाय का दूध दुह रही थी। दूध की ताजी झाग स्टील की बाल्टी में उबल रही थी। रफीक ने मुर्गियों के लिए दाने बिखेर दिए। सुनहरी भूरी मुर्गी मिट्टी के प्याले से पानी पी रही थी। रात आई तो आंगन में एक पुरानी लालटेन जल रही थी, जिसका नरम पीला उजाला चारों तरफ फैल गया था। रफीक और सकीना चारपाई पर बैठे, थके हुए लेकिन दिल से खुश, चाय पी रहे थे। सकीना की आंखों में तसल्ली थी। रफीक के चेहरे पर आसमान के तारों को देखकर एक उम्मीद भरी मुस्कान थी। मिट्टी का छोटा सा घर, जानवर, खेतों की खुशबू और उनका प्यार, सब कुछ इस रात में शामिल था। दूर तक बस सुकून था। और जैसे कहावत कहती है, मेहनत और मोहब्बत मिलकर हर मुश्किल को आसान बना देते हैं।